The next topic is boring. It means drilling a hole in soil up to a specified depth. Means soil ke andar ek specified depth tak hole ko banana. Is process ko bolte hain boring. So now we will discuss about the different methods of boring. First is auger boring, then second is wash boring, then percussion boring and rotary drilling. First, we are discussing about auger boring. This is a very simple method. In this method, drilling is made by a device called as auger. Let me show. This is the device called auger. The auger is placed on the soil vertically and rotated. इसको हम ग्राउंड में वर्टिकली प्लेस करते हैं और फिर इसको रोटेट करते हैं और ऊपर से थोड़ा प्रेशर भी लगाते रहते हैं जिससे ये ग्राउंड के अंदर पेनिट्रेट होती रहती है और सोइल को साथ साथ एक्सकेवेट भी करती है. व्हेन द ऑगर इज़ फिल्ड विद सोइल इट इज़ टेकन आउट एंड द सोइल इज़ कलेक्टेड. जब ये ऑगर पूरा इसके अंदर इंसर्ट हो जाता है तो ये सोइल से फिल हो जाते हैं इसके ब्लेड्स. तब हम इसको वापस बाहर निकालते हैं, इसको क्लीन करके फिर से वापस इस होल के अंदर इंसर्ट करते हैं और जब तक हमें स्पेसिफाइड डेप्थ ना मिल जाए तब तक हम इसको ड्रिल करते रहते हैं. द ऑगर कैन बी रोटेटेड मैनुअली और मैकेनिकली. अब इस ऑगर को रोटेट करने के लिए हम मैनुअल लेबर का भी यूज़ कर सकते हैं और किसी मशीन की हेल्प से भी इसको रोटेट करवा सकते हैं. This method is suitable for soft soil like clay, sand, etc. अब ये soft soil में ही ये suitable है, जैसे कि clay type की soil हो या sand हो etc. It is suitable for a depth up to 10 meters. और इसमें जो depth रहेगी, जो maximum depth हम drill कर सकते हैं, that is 10 meters. Now I am showing a video on the auger boring. It can also fit it to a machine like. The next is wash boring. Initially a hole is made by auger. इसमें हम initially ये ground surface है, ground surface से नीचे हम एक auger से hole create करते हैं सबसे पहले. Then a casing pipe is pushed in the hole and driven by hammer. इसके बाद हम एक केसिंग पाइप को इसके अंदर इंसर्ट करते हैं और फिर इसके ऊपर इम्पैक्ट से, हैमर के इम्पैक्ट से इसको नीचे पुश करते रहते हैं. दिस रोड इज़ कनेक्टेड सॉरी ए होल ड्रिल बिट इज स्क्रूड टू द होलो ड्रिल रोड. लेट्स सी, इन दिस मेथड फर्स्टली we make a hole by an auger, then we insert a casing pipe in this hole, then by applying impact with a hammer we push the casing downward, then we take a hollow drill bit, a hollow bit which is hollow from inside, then this bit is connected and this bit is connected to a hollow pipe, then this hollow pipe is connected with a another pipe and a rope, then this assembly is
lowered in this casing and it is supported on a tripod stand. Then water is forced inside the this hollow bit and it strikes to the bottom of the of this hole, and due to the impact of the jet and bit, it loosens the material beneath the hole, and this hole when this loosened material when combined with water, it forms a slurry. It forms slurry. Then this slurry comes from surrounding of the bit, and it moves upward and collected inside a sump well. When it is stored here for some times, the silt particles and sand settle down here, and clear water is again sent to the well. Third method is rotary boring. This method is similar to wash boring. This method is used to drill in hard rocks. इस मेथड को हम यूज़ करते हैं हार्ड रॉक्स में ड्रिलिंग करने के लिए. ए ड्रिल बिट फिक्स टू द लोअर एंड ऑफ ए ड्रिल रोड इज रोटेटेड. अब इसके अंदर एक ड्रिल बिट है. इस ड्रिल बिट को एक ड्रिल रोड के साथ कनेक्ट किया गया है. इसको हम बोर होल के अंदर इंसर्ट करते हैं, देन इसको हम रोटेट करते हैं. This is an bentonite slurry is used under pressure which brings up the cutting to the surface. और इस बिट के साथ साथ हम यहाँ पे bentonite slurry का यूज़ करते हैं. इसको भी हम होल के अंदर फोर्स करते हैं जिससे कि सॉइल कट करती सॉइल की कटिंग होती है, और कटिंग होने के साथ साथ ये जो कटिंग मटेरियल है वो होल से बाहर भी आ जाता है. इस फिगर में देखिए, ये एक होल किया गया था पहले, इसके बाद इसमें केसिंग डाली हमने, देन ड्रिल बिट के साथ ये ड्रिल रोड अटैच है, और बेंटोनाइट स्लरी और ये बिट जब यहाँ से इस मटेरियल को कट करती है तो ये मटेरियल स्लरी की फॉर्म में ऊपर की साइड आता है, और सेम उसी पिछले प्रोसीजर की तरह इस स्लरी को हम स्टोर कर लेते हैं टैंक्स में, जिससे कि सिल्ट और सैंड पार्टिकल्स यहाँ सेटल हो जाते हैं, और क्लियर वाटर को हम फिर से इसके अंदर डाल देते हैं. नेक्स्ट इज परक्यूशन बोरिंग. दिस मेथड इज़ यूज्ड टू मेक होल इन ऑल टाइप्स ऑफ सॉइल इंक्लूडिंग बोल्डर्स एंड रॉक्स. मीन्स जो हार्ड रॉक्स हैं, हमारे बोल्डर्स होते हैं, रॉक्स होते हैं, अगर ऐसी कोई ऐसे मटेरियल अगर प्रेजेंट है ग्राउंड के अंदर, तो उनके अंदर से भी हम इस मेथड को यूज़ करके बोरिंग कर सकते हैं. इन दिस ए हैवी ड्रिल बिट इज़ रिपीटेडली रेज्ड एंड ड्रॉप्ड. इट ब्रेक्स और लूजन्स द अंडरलेइंग सॉइल, देन वाटर इज एडिड टू फॉर्म द स्लरी ऑफ कटिंग. दिस स्लरी इज रिमूव्ड आउट ऑफ होल बाय सैंड पंप्स. इसकी मैं आपको एक वीडियो दिखाने जा रहा हूँ.